हैप्पी दिवाली आप सभी को। देखिए यहाँ पर दिवाली में बम फूट रहा है और यहाँ पर हमारे इस प्यारे से डॉग को देखिए, यहाँ पर काफ़ी डर का माहौल है बम से। और देखिए वही बम फोड़ रही है और बम से डर भी रही है ना। अभी वो तो अंदर चली गई थी। क्यों रे डॉग से काफ़ी डर का माहौल है। बाहर में भी आतिशबाजी चल रही है और ये भी आतिशबाजी कर रही है।